सो आज के वीडियो में हम देखेंगे राइट सॉल्यूशन के अंदर ITX बिल्ड का प्राइसिंग क्या क्या होता है।
तो आज की वीडियो में हम ITX पीसी बिल्ड के बारे में देखने वाले हैं कि क्या क्या पीसी बिल्ड में क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए हैं। तो इसके अंदर ऐसे यूज किया है, जैसे AMD का प्रोसेसर है Ryzen 5 5600X 6 कोर 12 थ्रेड प्रोसेसर है, 4.6 GHz 3.7 GHz बेस है और 35 MB का कैचे है। ये Ryzen 5 5600X है, इसका प्राइसिंग जाता है अपने को 22,000 रुपीज़ का। देन इसके बाद में औरस का P5 Ti औरस प्रो AX का जो मदरबोर्ड यूज किया है ये पड़ता है 15,000 रुपीज़ का। ये मिनी ITX मदरबोर्ड है, इसके अंदर 2 रैम स्लॉट आते हैं और टोटल 2 रैम स्लॉट के इसके अंदर स्लॉट्स हैं। देन इसके बाद में 3060 गैलेक्स का यूज़ किया, 12 GB का ग्राफिक कार्ड है, गैलेक्स का 1 क्लिक OC, ये पड़ता है 50,000 रुपीज़ का, ऑल इंक्लूसिव ऑफ टैक्सेस। सब प्राइसिंग जो भी है सब ऑल इंक्लूसिव ऑफ टैक्सेस है। देन इसके बाद में वल्कन टीफोस का 8 GB का 2 रैम स्टिक यूज़ किया, 3200 मेगाहर्ट्ज़, 8 + 8 3200 मेगाहर्ट्ज़ का रैम है, CL16 है, ये पड़ता है 2500 रुपीज़ का। तो 8 × 2 16 GB का रैम है, 2500 + 2500 5000 रुपीज़ का रैम है। देन इसके बाद में SN850 ब्लैक एडिशन WD का 1 TB Gen 4 यूज़ किया है, ये पड़ता है अपने को 15,000 रुपीज़ का। देन इसके बाद में V750 ITX SFX का गोल्ड V750 गोल्ड पावर सप्लाई है कूलर मास्टर का, ये पड़ता है अपने को 11,000 रुपीज़ का। ये टोटल पीसी बिल्ड हुआ है 1,23,000 रुपीज़ का। ये बाद देन इसके अंदर ये केस यूज़ किया है कूलर मास्टर का NR200 करके है, कूलर मास्टर का 4950 रुपीज़ का। ये टोटल कंपोनेंट्स यूज़ किया है ये पूरा पीसी बिल्ड के अंदर। ये टोटल प्राइसिंग है इसका 1,23,000 ऑल इंक्लूसिव ऑफ GST। ये टोटल पूरा ITX पूरा पीसी बिल्ड है।